फ्लिपकार्ट से एक मैंने पार्सल मंगवाया है, जो इसमें यूसीबी लाइट है कार डेकोरेशन के लिए। हम इसमें चार्जिंग वाला जो सॉकेट है उसमें लगा के पीछे का लुक देखेंगे कि पीछे का लुक कैसा है। आज इसका अनबॉक्सिंग करेंगे और देखते हैं क्या क्या इसमें मिलता है। तो मैं इसकी फटाफट अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। हमने अनबॉक्सिंग कर ली। उसमें ऐसा टाइप का यूसीबी है जो ऐसा दिया है। इस तरह का है कुछ। तो हेलो गाइस, हमने चार्जर के सॉकेट में नहीं लेकिन कार स्टीरियो में यूसीबी में हमने लगवाया है। देख सकते हो कि लुक ऐसा कैसा है। ये पीछे का लुक देखो। जब भी आप ऐसे इसको यहाँ से रोटेट करोगे, घुमाओगे, तो कुछ ऐसा चेंज होगा। है ना कुछ बढ़िया सा। मैंने इसको फ्लिपकार्ट से मात्र 190 में ही ऑर्डर किया था। अब आप इसको घर पे चार्जर के सॉकेट में भी आप लगा सकते हो। बस ऐसे ही कुछ वीडियो देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर देना।